बहुत बदबू आ रही है, डायपर चेंज करो। ओहो, वाह। चलो दूध पी लो, अच्छे बच्चे दूध पीते हैं ना। पाउडर लगाकर तैयार करता हूँ, गांव जाएंगे। दिन भर खेलते कूदते रहते हो, पैर दर्द करता है, मालिश नहीं कराते हो। मेरे हैंडसम बकरी, चश्मा पहनकर आग लगा दो। और हाँ, और मुझे देखने के लिए सब्सक्राइब करो। कर दो।